गाइस वेलकम बैक होगा आप सबका आनंद और न्यू ब्लॉग के अंदर। तो आज के नए ब्लॉग करते हैं स्टार्ट। तो ब्लॉग को स्टार्ट करने से पहले अगर हमें चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही एक बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा। तो यार आज का हमारा सीन ये है कि हम लोग जा रहे हैं अपना टूर स्टार्ट करने, यानी अपने पिकनिक स्टार्ट करने। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। सबसे पहला हमारा पॉइंट होगा शमरी आबशार, जो भी है शमरी पॉइंट। वो मामून सभी मैं दोबारा पूछूंगा कहाँ पे जा रहे हैं। और उसके बाद हम बंदर गली भी जाएंगे। सबसे पहले बंदर गली, फिर शमली आबशार, फिर आगे चलते रहेंगे। वो तो मैं आपको दिखाता रहूँगा। तो चलें अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अपना टूर भी स्टार्ट करते हैं। जी गाइस, अब हम लोग जा रहे हैं शिमली आबशार की तरफ और अब हम आपको रास्ता एंजॉय करवाएंगे। गाइस चेक करें यार, चेक करें यार शॉल्स, हमारी नया लेडी शॉल्स हैं। चढ़ाई में फुल चढ़ी जा रही है। तो सामने गाइस मैंने एक शर्ट पहनी है। इस टाइम जो फुल ठंड लग रही है। ये नीचे से आप चेक करें कितनी खाई है यार। लेवल चेक करें। यहाँ से नीचे उतरने लगे हैं। ये देखें, ये काटा है यहाँ से नीचे। वो देखें, यही तो मज़ा आएगा अभी नीचे उतरते हुए। ये चीज़ थी जो मैं आपको ऊपर से दिखा रहा था। तो ये चीज़ है, ये चीज़ है वो। जी गाइस, हम लोग अभी इस टाइम इन पहाड़ियों के बीच में खड़े हुए हैं। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। हम ये इन लोगों ने इधर से ये नीचे उतरना है और नेचुरल आर्ट शार्ट देखने नीचे जाके। तो मैं आपको वो भी दिखाता हूँ और मैं भी नीचे उतरता हूँ। ये देखें, यहाँ से अभी नीचे जाएंगे और आपको मैं दिखाता रहूँगा। ये देखें, मैं भी नीचे उतरने लगा हूँ यहाँ से। फुल नीचे देखते हैं, अल्लाह खैर से नीचे उतरते हैं और इन्जॉयमेंट करते हैं। ये देखें, यहाँ से अब हम लोग नीचे उतरते हैं। मज़ा तो फुल आ रहा है देखें यहाँ से उतरने में। तो अब उतरते रहते हैं नीचे और आपको नीचे जाकर दिखाते हैं। ये नेचुरल आबशार ऊपर से नीचे आती हुई, यहाँ से होती हुई यहाँ पे, यहाँ से होती हुई उधर से होती हुई नीचे। और अभी हम लोग नीचे जाएंगे तो फिर हम आपको और ज़्यादा दिखाएंगे। A few moments later.
गाइस इस टाइम हम लोग हैं निमरी आबशार के पीछे, मैं आपको दिखाता हूँ और भी देखेंगे। देखें ये निमरी आबशार है, ये देखें। तो मैं आपको इसका आगे जाके भी ओवरव्यू देता हूँ। तो ये आप देखिएगा, भाई इनको नीचे पत्थर हैं, बड़े पाँवों में लग रहे हैं। तो 2 मिनट अब मैं आपको देता हूँ पूरा यहाँ से ऐसे, ये नहीं जी गाइस अब हम लोग जा रहे हैं नथिया गली, और मैं आपको नथिया गली का रास्ता आहिस्ता आहिस्ता एंजॉय करवाऊंगा। 1 hour later. जी गाइस अब हम लोग हैं इस टाइम नथिया गली में। तो नथिया गली में अब हम लोग इस टाइम पार्क में आए। एक छोटे से बच्चे कह रहे थे हम लोगों ने झूले लेने, तो उनको झूले भी दिलवाएंगे और बाकी अपना भी शुगर मेला लगाएंगे। चले आए आपको हम शुगर मेला दिखाते हैं। यहाँ से ये बादल गिर रहे हैं और वो सामने कवाल बैठे हैं, तो वहाँ पे भी जाके भी शुगर मेला करते हैं हम लोग अपना। बाकी ये है, तो उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ नीचे जिम भी है, जिम भी चलते हैं, जिम का भी शुगर मेला दिखाएंगे आपको, और ये कवालों का भी शुगर मेला दिखाएंगे आपको। बाकी छोटे बच्चों के झूले हैं वो तो हम लेंगे नहीं, तो नहीं हम नीचे चलते हैं। बस तुम्हें देखिए इस टाइम जिम का एरिया बनाया हुआ है छोटा सा, ये देखिए आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ से ये है और ये है, बस इतना सा जिम एरिया है ये। हम लोग यहाँ से वापस जा रहे हैं। अब हम लोग जा रहे हैं माल रोड, जहाँ में हमारा होटल है, और ये देखें भाई फुल इंजॉय हो रहा है इस टाइम। 1 hour later. One hour later. फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग अपने होटल पहुंच गए। उम्मीद है कि आपको मेरी ये वाली वीडियो पसंद आई होगी, और इस वीडियो में आप लोगों ने हमारा शुगर मेला देखा होगा। तो अगर आपको मेरी ये वाली वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट सब कर दीजिएगा, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ये बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा। इंशाल्लाह कल हम लोग आपको दिखाएंगे चेयरलिफ्ट पे जाना है हम लोगों ने, चेयरलिफ्ट का शुगर मेला दिखाएंगे। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।